हेलो एवरीवन, आज हम सृष्टि का करने वाले हैं पेल्विक बोन का एडजस्टमेंट। एक्चुअली में सृष्टि का जो पेल्विक बोन है वो हो गया पोस्टीरियरली शिफ्ट बाहर की तरफ, तो हम इसको अलाइन करेंगे। जब हमारा इलियम पोस्टीरियरली शिफ्ट होता है तो उसकी वजह से हमारी स्पाइन में भी थोड़ा सा बैंड आ जाता है, और साथ साथ जैसे सृष्टि के केस ने हमने देखा है कि इसका एक लिम्ब छोटा हो गया था। लेट्स सी कैसे हम सृष्टि का पेल्विक बोन एडजस्ट करते हैं। ढीला सांस लेना है, नाक से मुंह से छोड़ना है, रिलैक्स, एकदम बॉडी ढीला। हिट टक के साउंड उठी वैसे